नमस्ते मित्रों, मेरा नाम है लकी और आपका स्वागत है मेरे एक नए व्लॉग में। तो गाइस, मैंने अभी ऑर्डर किया था ब्लिंकिट से कीबोर्ड और एक लैपटॉप का कूलिंग पैड, और इसको मैं आपको अनबॉक्स करके दिखाता हूँ। फटाफट देखते हैं इसमें क्या क्या निकलता है। देखते हैं इसमें क्या क्या है। ये एंड स्पोर्ट का है। गाइस, कूलिंग पैड है गाइस। ये इसमें एक फ़ोन स्टैंड निकला है और एक मैनुअल निकला है। ठीक है, ये मैनुअल निकला है इसमें, जो पढ़ते नहीं हैं। और क्या मिला है, एक वारंटी कार्ड मिला है और एक केबल मिला है। ये देख सकते हैं गाइस। और इसको निकालते हैं फटाफट, देखते हैं इसमें इसके ऑप्शन। पीछे इसमें स्टैंड भी है। इसको यूज़ करने का तरीका देखना पड़ेगा। यस, दिस वन। और ये कहाँ लगेगा, देखता हूँ। इसमें लग जाएगा। ये कुछ ऐसा दिख रहा है गाइस। और मेरा लैपटॉप देख सकते हैं, इस पे ऐसे आ गया, ऐसे आ जाएगा। और यहाँ यूएसबी केबल का ऑप्शन दिया है। पीछे इसके यूएसबी ऑप्शन है, यहाँ पे वहीं पे केबल लगेगा। इसे लैपटॉप पे लगा देता हूँ, शायद चल जाए। ये फटाफट लगाता हूँ मैं। तो गाइस, इसमें से हवा आने लगी, लाइट जल रही है। अब लैपटॉप मेरा ठंडा रहेगा। ये चीज़, एक चीज़ हो गई। और अब दूसरा देखते हैं, इसको साइड रख देते हैं। अब कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग करते हैं। ये जेब्रॉनिक्स का कीबोर्ड मैंने मंगाया है, वायरलेस। मेरे पास पहले से वायरलेस माउस था। दिखाता हूँ मैं आपको। वो भी शायद जेब्रॉनिक्स का नहीं है, वो प्रोटोनिक्स का है। मैंने प्रोटोनिक्स का माउस रखा है वायरलेस, उसीलिए उसके लिए एक कीबोर्ड मंगाया हूँ मैं। तो गाइस, अनबॉक्स करते हैं फटाफट। गाइस, वायरलेस कीबोर्ड मिल गया। बिल्ड क्वालिटी मस्त है इसकी। तो सिंगल ट्रिपल ए बैटरी, और यहाँ पे वो है नैनो रिसीवर। इसको लगाते हैं फटाफट। इसमें मैंने बैटरीज रखी हैं अपने पास ही, तो सिंगल ही लगेगी। एक ये लग गया। और फटाफट इसे ऑन किया मैंने। ऑन तो हो चुका है। यहाँ पे एक लाइट ब्लिंक कर रही है, यहाँ पे ऑन हो चुका है। और मैं अपने इस रिसीवर को उसमें अपने लैपटॉप में लगाता हूँ। तो गाइस, अरे ठीक है, कोई बात नहीं। तो गाइस, ये कीबोर्ड है मेरा, वर्क करना कर गया उसमें। तो गाइस, पूरा सेटअप बन चुका है मेरा। सेटअप लगाता हूँ पूरा। अब लग रहा है स्टेबल मेरा आएगा नहीं पूरा। देखिए, पूरा सेटअप लगाता हूँ। यहाँ पे ये
इस पे लैपटॉप। तो गाइस कुछ ऐसा सेटअप बन रहा है फटाफट। और यहाँ पे मेरा ये कीबोर्ड आ जाएगा और यहाँ पे मेरा माउस आ जाएगा। तो कुछ ऐसा सेटअप बन रहा है मेरा। अब ये केबल यहाँ लग जाएगी, ये केबल यहाँ लगा दूंगा मैं, बस अब मेरी वीडियो एडिटिंग बढ़ जाएगी। ये अब मज़ा आएगा गाइस।